बूट स्मार्ट वॉच यूजर्स के लिए जल्द ही टैप एंड पे का फीचर आने वाला है, यानी वे अपनी स्मार्ट वॉच के जरिए पेमेंट भी कर सकेंगे। यह कंपनी ने इसका ऐलान ग्लोबल फिनटेक 2024 में कर दिया है कि वे बहुत जल्द ऐसा फीचर लाने वाले हैं जिससे वह पेमेंट ऑनलाइन कर सकेंगे। लगभग इसमें आप 5000 तक ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो। इस तरीके का फीचर बूट कंपनी के द्वारा लाया जा रहा है। वह एक मास्टर कार्ड तैयार कर रहे हैं, इसका एक्सेस बूट की औपचारिक वेबसाइट पर रहेगा। अब पेमेंट करना और भी आसान हुआ है। इसके लिए आपको ना तो मोबाइल खोलना होगा, आपको सीधा अपनी स्मार्ट वॉच पर टैप करना होगा, जिससे कि सीधा पेमेंट हो सकेगा।